फ्रेंड्स ये वाला बज रहा शीशा नया लेके आए थे, तो ये 2 दिन के बाद बजने लग गया था अपने आप ही। ये वाला नहीं बज रहा, ये देखिए। और बाइक चलती है ना तब तो और भी ज़्यादा आवाज़ आती है। छोटा सा सोल्यूशन है ये। गर्म करने से कुछ इस तरीके से निशान होगा इस पर। दूसरा सोल्यूशन देखते हैं क्या है। दूसरा सोल्यूशन है ये लगा रहा हूँ मैं, फेविक्विक। मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके ऊपर ये लगाने से क्या होता है। ये देखिए, एक बूंद रख दी मैंने यहाँ पर फेविक्विक की, ये देखिए फैल गई नीचे तक, और ये नाम है इसका वेट्रा। तो अभी दिखाता हूँ ये उतर पाती है नहीं इस पे से। मैं पानी का कपड़ा लेके आया हूँ गीला करके, गीला कपड़ा किया पानी से, और इसके ऊपर से ये देखिए पूरी उतर गई बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो इसलिए अपन इसको यूज़ कर सकते हैं इजीली। इसी को मैंने इसके यहाँ पर अच्छे से चारों तरफ से डाल दिया है, और ये अच्छे से पकड़ मजबूत हो गई इसकी, और ये अभी नहीं बज रहा। देखिए ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल अच्छे से साफ़ कर दिया मैंने, लेकिन प्रॉपर तरीके से किनारे पे से कपड़े से साफ़ नहीं हुआ। तो मैंने चाकू से इसको ऐसे करके ऐसे निकाला है किनारे पे से, तो अभी बिल्कुल नहीं बज रहा। आपको दिखाता हूँ मैं, ये देखिए। तो इट्स डन। एंड एक बात और फ्रेंड्स, लोकल शीशे हैं ये बिल्कुल नए लें, हमने ऐसे ले लिया गलती से। इसके इफेक्ट्स ये हैं, ये देखिए सारे दरार आ गई है 1-2 महीने में ही। कंडीशन बिल्कुल नहीं है, देख सकते हैं आप, और दरार अभी से आ गई इसके अंदर। तो मैं नहीं चाहूँगा कि आप ये शीशे लें लोकल वाले, इससे अच्छा कि आप कंपनी का ले लें, कुछ चलेगा तो का अच्छा।